नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं VLC एप्लीकेशन के बारे में। क्या होता है दोस्तों, कई बार कई मूवी हम ऐसे डाउनलोड कर लेते हैं जिसका आवाज़ अदर कोई भी एप्लीकेशन पे आप बजाइएगा या मोबाइल के सेट से भी बजाते हैं तो उसमें आवाज़ ही नहीं होता। तो हमें लगता है उस फिल्म में आवाज़ ही नहीं, लेकिन दोस्तों उसके फिल्म में आवाज़ तो होता है पर हर जगह पर वो चल नहीं पाता है। उसके लिए आपको क्या करना है, प्ले स्टोर से सिंपल सा VLC को डाउनलोड करना है और जब VLC डाउनलोड कीजिएगा तो कुछ इस टाइप से दिखाई देगा। इसमें आप दोस्तों किसी भी तरीके की वीडियो का आवाज़ यहाँ पे आपको आ सकता है। जैसे कि कोई भी मूवी हो जो अदर एप्लीकेशन पे नहीं चलेगा वो VLC पे आपको यहाँ से आप आसानी से चला सकते हैं। देखिए, जैसे VLC आप ओपन कीजिएगा तो कुछ इस टाइप से इंटरफेस आपको दिखाई देगा। यहाँ वीडियो, ऑडियो और प्ले लिस्ट आपको सब कुछ यहाँ पे मिलेगा। ठीक है, जो वीडियो का आवाज़ हमारे जैसे इसमें जवान मूवी है, जवान का हमारे अदर एप्लीकेशन पे अगर हम प्ले करते हैं तो उसका आवाज़ नहीं आता है दोस्तों, लेकिन जब हम इस पर उस मूवी को प्ले करते हैं तो आवाज़ आता है। तो इसी तरीके से दोस्तों, अगर आपके फ़ोन में भी कोई मूवी ऐसा हो जो आपको देखना हो और उसमें आवाज़ नहीं है, साउंड नहीं है बिल्कुल, तो आप यहाँ से प्ले करिएगा तो आप में साउंड आना शुरू हो जाएगा। तो ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा। अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि हमारे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके।